दोस्तों, आपको ये तो पता है कि इंग्लिश के अंदर ओवरऑल 26 लेटर होते हैं, जिनके अंदर 5 टाइप के वोवेल लेटर्स होते हैं और 21 टाइप के कंसोनेंट लेटर्स होते हैं। लेकिन क्या आपको ये पता है कि इन 26 लेटर से मिलकर इंग्लिश के अंदर डिफरेंट टाइप के 44 साउंड जो है वो प्रोड्यूस होते हैं, जिसके अंदर 20 टाइप के वोवेल साउंड होते हैं और 24 टाइप के कंसोनेंट साउंड होते हैं। और इन्हीं भिन्नताओं के कारण हम बहुत सारे स्पेलिंग्स को मिस प्रोनाउंस करते हैं और उनकी स्पेलिंग्स भी हम मिसस्पेल्ड कर देते हैं। जैसे इन दो वर्डों को देखिए, कैट और सर्कल। यहाँ पर मैं पहले वर्ड कैट को, जहाँ पर सी लिखा हुआ है, इसको मैं क बोल रहा हूँ, वहीं दूसरे वर्ड सर्कल के अंदर इस सी को मैं स बोल रहा हूँ। तो कहाँ पर हमें सी को क बोलना है, कहाँ पर हमें सी को स बोलना है, ये डिफरेंस इन साउंडों के कारण ही होता है। इसी प्रकार वोवेल्स के अंदर भी बहुत सारी भिन्नताएं होती हैं। ई के साउंड को इंग्लिश के अंदर 7 टाइप से लिखा जाता है और बोला जाता है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। जय हिंद, जय भारत।